हवाई जहाज हवाई सफर के लिए होता है और आसमान एकदम साफ होता है। हर एक हवाई जहाज का अपना अलग रूट होता है जिस पर दूसरा प्लेन नहीं उड़ता है, लेकिन फिर भी क्या आप जानते हो कि ऐसे में हवाई जहाज में हॉर्न का क्या काम होता है? चलो जानते हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि सभी गाड़ियों की तरह एरोप्लेन में भी हॉर्न की जरूरत होती है, लेकिन ये हॉर्न ट्रैफिक के लिए नहीं होता बल्कि ग्राउंड स्टाफ के लिए होता है। हवाई जहाज का हॉर्न वास्तव में एक तरह का अलार्म होता है जो स्टाफ को अलर्ट मोड में लाता है। हवाई जहाज में हॉर्न होने की वजह से केबिन स्टाफ ग्राउंड स्टाफ से कम्युनिकेट कर सकता है। जैसे प्लेन हॉर्न देकर ग्राउंड स्टाफ ये जानकारी दे सकता है कि वह उड़ने को तैयार है। खास बात तो ये है कि हॉर्न प्लेन के अंदर नहीं बल्कि पहिए के पास लगा होता है।